भगवान की जय हो। पानी के डोंगे हैं भाई, ये यहाँ पर छाए रहती है, यहाँ पर छाए रहती है। पक्षियों के लिए पानी के डोंगे तो रखेंगे यहाँ पर। जय जय। ये सरकारी दीवारें हैं, यहाँ पर छाए रहती है। पेड़ों के लिए, पक्षियों के लिए पानी रखेंगे भाई। जय जय सच्चिदानंद भगवान की जय हो। छाए रहती हैं, पक्षी आते हैं, चींची करते हैं, आवाज़ आती है और पानी पीते हैं भाई। बोलो साचे दरबार की जय, अपने गुरु महाराज की। यहाँ पर पूरी छाएं रहती है, पक्षी पानी पिएंगे ना। और जय जय। यहाँ पर कई पक्षी बैठते हैं भाई, पानी पिएंगे। और सुबह सुबह पानी डाल जाते हैं भाई, 1 घंटा अपना जी उनका भगवान की सेवा में लग जाए। जी जंतु पशु पक्षियों की में 24 घंटे वैसे ना बात मारा हम लोग। साचे दरबार की जय। यहाँ पेड़ों के नीचे भाई गिलहरी भी आती हैं, पक्षी चिड़िया आ जाते हैं, आवाज़ आती है, छाएं रहती है। बोलो साचे दरबार की जय, सच्चिदानंद भगवान की जय। जय जय सच्चिदानंद भगवान। यहाँ पर पेड़ों में भाई पक्षी बैठते हैं, छाएं रहती है, पक्षी आते हैं, पानी पीते हैं। जय जय सच्चिदानंद भगवान की जय हो। चिड़िया, कबूतर, गिलहरी और पेड़ है ना, बहुत ही सुंदर गहरी छाएं है। पक्षी पानी पिएंगे, प्रभु के गुण गाएंगे भाई। जय हो। आज दाना नहीं ला पाया मैं, थोड़ा सा भूल आया पक्षियों के लिए दाना। जय जय।